दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज मैं जिस वीडियो टॉपिक पे बात करने वाला हूँ दोस्तों, बुखार, जिसमें बुखार बहुत ज़्यादा ही हो, 99 से अधिक, 100 से भी अधिक बुखार हो, तो उसमें क्या करें। और बुखार के साथ साथ आपको सर्दी भी हो, जुखाम हो, उस सिचुएशन में आप क्या करें, कौन सी दवाइयाँ लें जिससे हमें जल्द से जल्द राहत मिले। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बहुत ही साधारण भाषाओं में समझाया जाएगा कि आप इस वीडियो को देख लें और समझ लें तो आप जल्दी ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये जो आपको दिख रहे हैं इमेज, फोटो बोले तो, ये सिस्टम जो है सर्दी, खांसी, बुखार, सिर दर्द, माथा दर्द और भी बदन दर्द, सो रहे हैं लेकिन पूरी बॉडी में पेन हो रहा है, सोया भी नहीं जा रहा है आपसे। तो दोस्तों, कौन कौन सी वो दवाएं लें जिससे हमें कुछ जल्द ही राहत मिले, जिसमें आपको खांसी हो और कुछ ज़्यादा ही खांसी हो, सूखी खांसी हो या फिर गीली खांसी हो। तो दोस्तों, हमें जल्द से जल्द कैसे आराम मिले। ऐसे तो कहें तो यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो होंगी, लेकिन इस वीडियो में आपको विस्तार रूप से बताया जा रहा है, और जो भी टैबलेट सिरप में बताऊंगा वो मैं अपने पेशेंट पे यूज किया हूँ, तभी मैं आप लोगों को भी सलाह दूंगा कि ये ले। सबसे पहले आपको ज़्यादा तेज़ बुखार हो तो दोस्तों, सबसे पहले आप अपने माथे पे ठंडा पानी में एकदम फ्रेश टॉवल को डुबाकर अपने माथे पे रखें और 10 से 20 मिनट तक इस कार्य को करें। और जब आपको लगे कि हाँ, हल्का बुखार गिर गया है, तो आप अपने मेडिकल शॉप पे या फिर अपने डॉक्टर से भी सलाह मशवरा कर सकते हैं अगर ज़्यादा बुखार हो तो। अन्यथा आप इस दवाई को ले भी लेंगे तो भी आप जल्दी ही सही हो जाएंगे। दोस्तों, मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ, ये इस चैनल पे पहला वीडियो होगा जो मेरे वॉइस में ही जाएगा। और डॉक्टर के पास जाने के बाद तो डॉक्टर इंजेक्शन दवाई देंगे ही। अगर इंजेक्शन से बचना चाहते हैं दोस्तों, तो मेरा ये टैबलेट खाएं और यदि इस्तेमाल करें और फिर बताएं। दोस्तों, पहला टैबलेट है डोलो 650, जिसमें पैरासीटामोल होता है। अगर 650 ज़्यादा पावर है तो आप पैरासीटामोल 500 mg का भी ले सकते हैं दोस्तों, और इसे आधा भी खा सकते हैं अगर कम बुखार है तो। अगर ज़्यादा बुखार है तो एक एक गोली सुबह और शाम दोनों टाइम ले सकते हैं। और इसके साथ एंटीबायोटिक, जो कि ये मेरा पका पकाया एंटीबायोटिक है दोस्तों, टेक्सीमो 200, जो मेरे हॉस्पिटल में ज़्यादा ही इसको इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। और उसके साथ दोस्तों, ये एंटीबायोटिक बहुत ही कारगर है। उसके साथ जो भी मैं पेशेंट पे यूज किया हूँ वो ज़्यादा ही कारगर होता है। अगर बॉडी में ज़्यादा ही पेन हो, माथा में ज़्यादा ही पेन हो और पूरा माथा फटे जा रहा है, बर्दाश्त नहीं हो रहा है, अगर बुखार आपको इस डोलो के बाद भी खाने पे नहीं जा रहा है, तो आप ये नीमोडोल ले सकते हैं, जो नीमोसोलाइड है इसमें मिलाया हुआ, जो माइग्रेन पेन को, माइंड पेन, बॉडी पेन को जल्द ही रिलीफ दे देता है दोस्तों। और कभी भी आप नीमोडोल लें
तो इस टैबलेट को देख ले ध्यान से, यही टैबलेट ले। इसके कंपोजिशन में बहुत सारी टैबलेट आती हैं। ये बहुत ही कारगर होता है, मेरा पका पकाया टैबलेट है। अगर आपको सर्दी हो, नाक से पानी आ रहा हो, आँख से पानी आ रहा हो, तो ये मोन्टीना एल ले सकते हैं दोस्तों। ये भी बहुत ही कारगर है। ये भी हमारे पेशेंट पे यूज़ किया हुआ है दोस्तों। हम अपने जो हॉस्पिटल है उसमें इस टैबलेट को भी यूज़ करते हैं। नाक से ज़्यादा पानी आने पे ये ले सकते हैं दोस्तों। सर्दी हो तो ले सकते हैं आप, और खांसी हो तो आप ये सिरप ले सकते हैं। और मैं इस सिरप का नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि ये सिरप मैं इस्तेमाल नहीं किया हूँ, लेकिन ये भी अच्छा ही सिरप है। डीएक्स का कोई भी सिरप ले, या फिर एलएस का भी सिरप ले सकते हैं दोस्तों। ये सब सिरप अच्छी हैं। जो भी आप दवाई लें वो ब्रांडेड दवाई लें दोस्तों। ब्रांडेड दवाई लेने का फ़ायदा होता है दोस्तों कि आपको जल्द ही रिलीफ मिलता है। लोकल दवाई लेंगे उससे काम जल्दी नहीं करता है। 10-12 टैबलेट खाएंगे तभी काम करेगा। ये जो है दोस्तों ताकत का है। आप ताकत का भी लें तो ब्रांडेड ताकत का ही लें। ये भी मैं नहीं बता सकता हूँ कि ये भी मैं इस्तेमाल नहीं किया हूँ अपने पेशेंट पे दोस्तों। आप ये ले सकते हैं। सिरप फॉर्म में भी आता है दोस्तों, मतलब सिरप के रूप में भी आता है। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ज़्यादातर पे गांव के ही लोग के लिए है ये वीडियो, क्योंकि टाउन के लोग तो सब जानते हैं, लेकिन गांव के लोग खासकर बुर्बक बन जाते हैं और लोकल दवा लेकर खा लेते हैं दोस्तों। बुखार होने पे आपको दोस्तों सबसे ज़्यादा मायने रखती है विटामिन्स। आप जितना हरा सब्जी, साग सब्जी खा सकते हैं खाएं दोस्तों, क्योंकि ये आपको बॉडी में विटामिन्स और ताकत का कभी कमी नहीं होने देता है दोस्तों। और इस दवाई को लेने के बाद दोस्तों आप सबसे ज़्यादा रेस्ट करें। बुखार होने पे ज़्यादा रेस्ट कीजिएगा, तभी आप जल्दी फिट होएंगे। ज़्यादा वर्क ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों। तो इस वीडियो में आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इस दवाई का इस्तेमाल करें दोस्तों, और देखिए एक बार खा के। अन्यथा आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। आप हमारे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। मेरा हॉस्पिटल कहाँ पे है दोस्तों? आप हमारे नज़दीकी होंगे तो आप हमसे भी मिल सकते हैं दोस्तों। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं दोस्तों, और इस वीडियो के माध्यम से आपको हमेशा इस चैनल पे वीडियो मैं ला रहा हूँ दोस्तों, जल्दी से जल्द। ओके दोस्तों, गुड बाय दोस्तों।